यह जगह पहले सिर्फ मिट्टी का नया रास्ता, और इस काम को पूरा करेंगी हमारी छोटी लेकिन ताकतवर मशीनें। सबसे पहले काम शुरू करता है मिनी जेसीबी। तेजी से भी तैयार करता है। एक एक बकेट भरकर ट्रक में डाला जाए ताकि रास्ता मजबूत बने। मिनी ट्रक मिट्टी को सही जगह पर ले जाता है और फैलाने के लिए तैयार करता है। अब एंट्री होती है मिनी ट्रैक्टर की, जो मिट्टी को बराबर फैलाकर रोड की शेप देता है। टीम वर्क होता है तो काम आसान हो जाता है। मिनी जेसीबी, मिनी ट्रक और मिनी ट्रैक्टर मिलकर बना रहे हैं मजबूत रास्ता। देखते ही देखते खाली मैदान बन गया एक सुंदर और मजबूत रोड।